अगर आपको भी अपने वीडियो के लिए बॉलीवुड लेवल की साउंड इफेक्ट चाहते हो तो सबसे पहले गूगल को ओपन करना है। उसके बाद सर्च बार में सर्च करना BBC लाइब्रेरी। उसके बाद फर्स्ट वाली वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आपके वीडियो के अकॉर्डिंग ढेर सारे यहाँ पर साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। जिस भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना है यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। अब अगर आपको अपने वीडियो में मीम के लिए साउंड इफेक्ट चाहिए तो गूगल पर जाकर सर्च करना है माई स्टैंड। उसके बाद फर्स्ट वाली वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ढेर सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे।